क्रिसमस का वार। वार। और, और। मुबारकबाद किस खाते में आइए इस टॉपिक पर कुछ सुनने की कोशिश करते हैं पच्चीस दिसंबर को ईसाई क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं। इस त्यौहार की बयान करने की हाजत नहीं मुख्तसर ये, ये कि नसारा के नजदीक इस दिन, दिन अल्लाह के बेटे के पदाइश में ये अकीदा कोई डका छुपा नहीं बल्कि खुद कुरान पाक में अल्लाह ताला ने नसारा के इस अकीदे का जिक्र किया है

कि ईसा अल्लाह के बंदे और इसके रसूल थे जो बनी, बनी इस्राएल तरफ की तरफ किए गए और इन पर इंजील नाजिल की गई जिसमें बाद में, में तहरीफ कर दी, दी गई इसके साथ साथ हम इस बात पर भी यकीन कामिल रखते हैं के सलाम को यहूदियों ने सूली पर पल लटकाने की, की नाकाम कोशिश की और अपनी अम्बिया दुश्मनी का सबूत दिया।, दिया लेकिन अल्लाह रब्बुल रब ने इन्हें बाजब आसमान पर उठा लिया और सदना ईसा कुर्ब क्यामत के वक्त दुनिया में तशीफ लाएंगे हमारे माशरे में बदकिस्मती में से शाऊर और या दीनी शाऊर की कमी है और दीनी शाऊर कम, कम है और लोगों में सुनी में, सुनाई, सुनाई बातों और दूसरी की देखा देखी, देखी आमाल करने की आदत हर जगह फैली हुई है इसकी सबसे बड़ी वजह दीनी तालीम की कमी और खानदान या इलाके के बड़ों की बूढ़ों की, की अंधी है हमारे मुआशरे में रसूमात सिर्फ अपने बड़े बूढ़ों के करने की वजह से अदा की जाती है और अगर हम अपने गिरदो पेश निगाह तो हमें कई रस्में कई रस्में और खेल तमाशे दीन के नाम पर करते हुए लोग मिलेंगे क्योंकि बात, बात क्रिसमस के हवाले के से, हवाले करनी, से है। करनी है लिहाजा मैं फिर प्रेव अपने प्रेव पर आऊँगा मैं अर्ज कर आ, चुका हूँ कि क्रिसमस मनाने का, का बुनियादी मकसद किसी अकीदे की अक्का करता है ये अकीदा हर मुसलमान के लिए नाकबले कबूल है और क्यों ना हो

आइए सुन दे और कहते हैं कि रहमान बेटा रखता है यानी अल्लाह बेटा रखता है लकाल जी तुम शसा कहने वालों तो तुम बुरी बात जुबान पर लाए हो تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا करीब है कि इस इतराक से यानी इस झूठ से आसमान फट जाए और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा होकर गिर पड़े अंदाउलिर रहमानी वलदा कि उन्होंने रहमान यानी अल्लाह के लिए बेटा, बेटा तजवीज किया मा लिर्रुणारी वा वा लिर्रुणारी वलदा। और रहमान के लिए शया शान नहीं कि किसी को बेटा बनाए इन आयात में अल्लाह इज़्ज़त ने, ने फरमाया कि जो अल्लाह के लिए बेटे, बेटे का आकीदा रखते हैं, हैं वो ऐसी सख्त बात, बात, बात करते हैं कि जिससे जिस आसमान फट पड़े, पड़े और जमीन, जमीन शक, शक हो जाए, जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए अल्लाह इज़्ज़त यकता है अल्लाह इज़्ज़त एक है और इसका किसी अमर में कोई शरीक नहीं वो अकेला है ना उसकी कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद है ये हमारा अकीदा है अल्लाह पाक हमें इस पर कामिल कामिल यमा फरमाए अलैहि वसल्लम